हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इंडो वेस्ट किचन। आज हम इंडो वेस्ट किचन में बनाने जा रहे हैं एक खास रेसिपी, गोंद पिन्नी। ये भयंकर सर्दी को दूर भगाने का एक रामबाण इलाज है। इसको खाने से हमारी हड्डियां भी मजबूत होंगी, हमारी सेहत भी बनेगी और हमें ठंड भी कम लगेगी और खांसी जुकाम से भी हम दूर रहेंगे। तो इसके लिए हमें कुछ मेवे की जरूरत पड़ेगी। ये मैंने 1 कटोरी बादाम लिया है, 1 कटोरी काजू, 1 कप अखरोट की गिरी, 1 कप नारियल सूखा, 2 टेबलस्पून सफेद मिर्च, 3 टेबलस्पून सौंठ पाउडर, अदरक का पाउडर। ये मार्केट में बड़े आराम से मिल जाता है पिसा पिसाया। 1 कप गोंद, ये गोंद बारीक वाला है, ये मार्केट में भी बड़े आसानी से मिल जाता है। और मैंने कोई 20 इलायची ली हैं हरे वाली, 2 टेबलस्पून कद्दू के बीज लिए हैं, 2 टेबलस्पून खरबूजे के बीज लिए हैं, 1 कप गेहूं का आटा लिया है, 1 से 1.5 कप शक्कर, जो गुड़ वाली शक्कर आती है, हम चीनी या बूरा का प्रयोग नहीं करेंगे, और 1 से 1.5 कप हमें देसी घी की जरूरत पड़ेगी। अब हम सबसे पहले गोंद को देसी घी में फ्राई करेंगे और बादाम को और काजू और अखरोट और गोले को मिक्सी में पीस लेंगे और जो सफेद मिर्च है इसका भी एक महीन पाउडर बना लेंगे। अब मैंने गैस पर एक कढ़ाई रख दी है और उसमें मैंने 2 बड़े चमचे देसी घी डाल दिया है और इसको अच्छे से गर्म कर लिया है। सबसे पहले हम गोंद भूनेंगे, इसको हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। मैं आधा डाल रही हूं। इसको ज्यादा लाल भी नहीं करना है, अगर आप ज्यादा लाल कर देंगे तो ये कड़वा लगेगा और अगर ज्यादा सफेद रहने देंगे तो ये दांतों में चिपकेगा। इसको रिफाइंड या तेल में बिल्कुल भी फ्राई ना करें। ये कुछ ऐसा हो जाएगा, इसको आप बाहर निकाल लें। फिर दोबारा से डाल दें। ये भी गोंद हमारा भुन चुका है। अब हम गैस पर एक बड़ी कढ़ाई रखेंगे, चाहे तो आप इसी में भी आटा भून सकती हैं। अब मैं ये 1 बड़ी कटोरी आटा लिया है, ये करीब 200 ग्राम के आसपास है। इसको डाल देंगे। अब हम ये वाला घी इसी में डाल देंगे। इसमें अगर आपका 200 ग्राम आटा है तो 200 ग्राम ही घी लग जाएगा। हम इसको खुशबू आने तक भूनेंगे। आप आटे में तब तक घी डालते रहें तब तक ये लिक्विड सा ना बन जाए। ये कुछ इस तरह का हो जाना चाहिए।
खुशबू आनी शुरू हो गई है इसमें। ये आटा हमारा अब अच्छे से भुन गया है, खुशबू भी इसमें बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इस समय सबसे पहले सौंठ पाउडर डालेंगे। सौंठ पाउडर सबसे पहले इसलिए डालेंगे क्योंकि ये कच्चा है, तो थोड़ा सा ये भी भुन जाएगा। गैस को सिमी रखें। अब ये जो गोंद हमने भुना है इसको डाल देंगे। इसको हमें तोड़ना या कुछ करना, पीसना भी नहीं है, ऐसे ही डालना है। गैस को अभी ऑफ कर दें। ये मैंने काजू और बादाम दोनों को मिलाकर पीस लिया है, इसको भी डाल देंगे। सौंठ को मुश्किल से 10 या 15 सेकंड ही भूनना है। अगर आप ज्यादा भूनेंगी तो वो कड़वाहट आ जाएगी। ये सूखा नारियल था, ये मैंने मिक्सी में डालकर पीस लिया है, इसको भी डाल देंगे। ये अखरोट है, इसको भी पीस लिया था, ये भी डाल देंगे। सफेद मिर्च है, इनको बहुत बारीक पीसना है, इनको भी डाल देंगे। ये कद्दू के बीज और खरबूजे की गिरी है, इनको मैंने पीसा नहीं है। अगर आप चाहें तो इसको थोड़ा दरदरा सा भी कूट सकती हैं। ये इलायची पाउडर है, इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अब हमने इसको सब ड्राई फ्रूट्स वगैरह मिला लिए हैं। अब हम इसमें सबसे बाद में शक्कर डालेंगे। ये हमने 200 ग्राम आटा लिया था, ये 200 ग्राम शक्कर है। इसको डालकर अच्छे से मिक्स करें। अगर आपको मीठा कम लगे तो आप इसमें 100 ग्राम शक्कर और डाल सकती हैं। इसको पंजाब में गोंद पिन्नी बोलते हैं, यूपी साइड में इसको खुला लड्डू बोलते हैं। ये नई माँ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अगर फ्रेंड्स इसके आपको लड्डू बनाने हैं तो आप इसमें देसी घी को अच्छे से गर्म करके उसको डाल दीजिए और फिर लड्डू बना लीजिए। क्योंकि मैं गोंद पिन्नी बना रही हूं तो इसलिए मैं इसको खुला ही रखूंगी। फ्रेंड्स ये तैयार हो गया है। इसको अब हम एक डब्बे में भरकर रखेंगे। अब मैंने इसको गैस से नीचे उतार लिया है और इसको ठंडा भी कर लिया है। तो अब आप इसको एक प्लेट में निकाल लें पहले। इसको आप खाली पेट खाएं सुबह में दूध के साथ तो बहुत फायदा करेगा ये। एक बार सर्दी में इसको जरूर बनाएं। फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप मुझे जरूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। आप इसको बिल्कुल ठंडा करके एक डब्बे में भर लें और इसको कटोरी में लेकर रोज सुबह में नाश्ते में खाएं। तो फिर इसको खाकर आप मुझे बताइएगा कैसा लगा।